सो दोस्तों, तो अभी हम लोग खा रहे हैं चिकन चावल गाइस देखो अंशु खा के चुके साथ। देखिए चिकन कैसा और लग रहा है चावल। टेस्ट भाई? भाई टेस्ट जो आपने बनाया है भाई इज वेरी वेरी, मैं क्या बोलूं, मैं तो बस खाना चाहता हूँ। हम्म। आह, 2 लेग पीस लिए थे, 1 लेग पीस मेरा अंशु भाई खा रहा है, 1 लेग पीस हम खाए। टेस्ट है ब्यूटीफुल, टेस्ट वेरी ब्यूटीफुल। कभी भी भाई जिम करो ना तो साग सब्जी तो सब खाता है यार। साग सब्जी पहले चिकन को खिलाओ फिर चिकन को खाओ। पहले भेज चिकन को खिलाओ फिर चिकन को खा जाओ।